बारिश का मौसम हो और चाय ना पिए, ऐसा तो हो ही नहीं सकता यार। तो पहले चाय बना लेते हैं, पकौड़ी की तो बात बाद में करेंगे क्योंकि पकौड़ी भी तो चाहिए चाय के साथ। पर आप चाय बनाते रहो, बना रहे हैं आप, देखते रहो, सब आपको समझ में आता रहेगा। एंड आपने जैसे कि देखा ही, हमने जो जो करना था वो पहले कर लिया, बाद में हमने इसमें दूध ऐड कर लिया, बढ़िया से मिक्स करेंगे, उबालेंगे, खौलाएंगे, एंड देन हमारा लास्ट में बन के रेडी हो गया है। एंड हम इसको अब क्या करेंगे जानते ही हो, ट्रांसफर करेंगे भाई। एंड आप पीते रहना, मस्त रहना, बट यार हमें फॉलो कर लो, वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। और हाँ, ऐसे वीडियो आपको तभी मिलेंगे जब आप हमें फॉलो करे रहोगे ना।